मैं कुंज किशोर विरूरकर आप सभी को नमन करता हूं और आपसे मुखातिब हो रहा हूं एक कालजयी ऐतिहासिक कविता के माध्यम से। रानी पद्मिनी और खलनायक अलाउद्दीन खिलजी से संबंधित ये कविता है। ये कथा हम सब ने सुनी है, इस विषय पर फिल्म भी बनाई जा चुकी है, किंतु क्या इतना आसान था खिलजी के लिए रानी पद्मिनी से मिलना? आखिर राजपूती शौर्य और शक्ति को कम समझना किस तरह खिलजी को भारी पड़ा? सुनिए पूरा वृत्तांत पंडित नरेंद्र मिश्र की इस बृहत कविता में, जिसका शीर्षक है पद्मिनी, गोरा, बादल। जैसा कि आप जानते हैं, गोरा और बादल दोनों ही अत्यंत बलशाली और अपनी आन के लिए जान लुटा देने वाले सेनापति थे। रावल रत्न सिंह की संधि नीति के चलते गोरा रुष्ट होकर वनों की ओर प्रस्थान कर गया था। इधर रानी पद्मिनी की बेचैनी और चिंता बढ़ रही थी। आखिर रानी ने उसे ढूंढ निकाला और उसके बाद जो हुआ उसे सुनिए पंडित नरेंद्र मिश्र रचित इस ओजस्वी कविता के माध्यम से। तो कविता प्रस्तुत है। दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। रावल रत्न सिंह को छल से कैद किया खिलजी ने, कालजयी मित्रों से मिलकर दगा किया खिलजी ने। खिलजी का चित्तौड़ दुर्ग में एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्ति शौर्य पर फिर अंधियारा छाया। क्या संदेशा आया था? 10 दिन के भीतर न पद्मिनी का डोला यदि आया, यदि न रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुंचाया, तो फिर राणा रत्न सिंह का शीश कटा पाओगे। शाही शर्त न मानी तो पीछे पछताओगे। यह दारूण संवाद लहर सा दौड़ गया रण भर में, यह बिजली की तरह क्षितिज में फैल गया अंबर में। महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था सतित्व मजबूर, जुल्म विजयी स्वर में बोला था। रुष्ट हुए बैठे थे सेनापति गोरा रणधीर, जिनसे रण में भय खाती थी खिलजी की शमशीर। अन्य अनेकों मेवाड़ी योद्धा रण छोड़ गए थे, रत्न सिंह की संधि नीति से नाता तोड़ गए थे। रानी पद्मिनी ने गोरा को फिर खोज निकाला और खिलजी का पैगाम सुनाया। तब क्या हुआ सुनिए। पर रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला, वन वन भटक रहा था मन में तिरस्कार की ज्वाला। गोरा से पद्मिनी ने खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित ज्वार नहीं मिट पाया। बोला, मैं तो तुच्छ हूं, राजनीति क्या जानूं, निर्वासित हूं, राजमुकुट की हट कैसे पहचानूं। बोली पद्मिनी रानी, बोली पद्मिनी, समय नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर धरा की आन मिट गई घाव नहीं भरने का। दिल्ली गई पद्मिनी तो पीछे पछताओगे, जीते जी राजपूती कुल को दाग लगा जाओगे, जीते जी राजपूती कुल को दाग लगा जाओगे। राणा ने जो कहा किया वो माफ करो सेनानी, यह कहकर गोरा के कदमों पर झुकी पद्मिनी रानी। यह क्या करती हो, गोरा पीछे हट बोला, और राजपूती गरिमा का फिर धधक उठा था शोला। तब गोरा ने क्या कहा रानी से? महारानी हो तुम, सिसोदिया कुल की जगदम्बा हो, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की ज्योति अग्निगंधा हो। जब तक गोरा के कंधे पर दुर्जय शीश रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चिंत रहो महलों में, देखो समर भवानी, और खिलजी देखेगा केसरिया तलवारों का पानी। राणा के सकुशल आने तक गोरा नहीं मरेगा, एक पहर तक सर कटने पर धड़ युद्ध करेगा। कसम खाता है फिर गोरा, एक लिंग की शपथ, महाराणा वापस आएंगे, महाप्रलय के घोर प्रबंधन भी न रोक पाएंगे। शब्द शब्द मेवाड़ी सेनापति का था तूफानी, शंकर के डमरू में जैसे जाएगी वीर भवानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। उधर खिलजी भी मचल रहा था। खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर पानी प्यासा बैठा था ज्वाला पी लेने को। गोरा का आदेश हुआ, सज गए 700 डोले, और बांकुरे बादल से गोरा सेनापति बोले। क्या बोले? खबर भेज दो खिलजी को, पद्मिनी स्वयं आती है।
खबर भेज दो खिलजी को, पद्मिनी स्वयं आती है, अन्य 700 सखियां भी वो साथ लिए आती हैं। स्वयं पद्मिनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था। पद्मिनी रानी ने आगे बढ़कर बादल का कुमकुम तिलक किया था। स्वयं पद्मिनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, दिल पर पत्थर रख भीगी आंखों से विदा किया था। और 700 सैनिक जो यम से भी भिड़ सकते थे, कैसे सैनिक थे। और 700 सैनिक जो यम से भी भिड़ सकते थे, हर सैनिक सेनापति था, लाखों से लड़ सकते थे। एक एक कर बैठ गए, सज गई डोलियां पल में, मर मिटने की होड़ लग गई थी मेवाड़ी दल में। हर डोली में एक वीर था 4 उठाने वाले, हर डोली में एक वीर था 4 उठाने वाले, पांचों ही शंकर के गण की तरह समरमत वाले। बजा कूच का शंख, सैनिकों ने जयकार लगाई, हर हर महादेव की ध्वनि से दशो दिशा लहराई। गोरा बादल के अंतस में जगी ज्योत की रेखा। गोरा और बादल की मनोदशा क्या थी उस वक्त, सुनिए। गोरा बादल के अंतस में जगी ज्योत की रेखा, मातृभूमि चित्तौड़ दुर्ग को फिर जी भर करके देखा। कर अंतिम प्रणाम चढ़े घोड़ों पर सुभट अभिमानी, देशभक्ति की निकल पड़े लिखने वो अमर कहानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। जा पहुंची डोलियां एक दिन खिलजी की सरहद में। यहां रणनीति देखिए। जा पहुंची डोलियां एक दिन खिलजी की सरहद में, उधर दूत भी जा पहुंचा खिलजी के रंग महल में। बोला शहंशाह पद्मिनी मल्लिका बनने आई है, बोला शहंशाह पद्मिनी मल्लिका बनने आई है। रानी अपने साथ हुस्न की कलियां भी लाई है, एक मगर फरियाद उसकी फकत पूरी करवा दो, एक मगर फरियाद उसकी फकत पूरी करवा दो। राणा रत्न सिंह से एक बार मिलवा दो, राणा रत्न सिंह से एक बार मिलवा दो। खिलजी खुश हो गया, उसने ये बात फौरन मान ली। खिलजी उछल पड़ा, खिलजी उछल पड़ा, कह फौरन यह हुक्म दिया, बड़े शौक से मिलने का शाही फरमान दिया था। वह शाही फरमान दूत ने गोरा तक पहुंचाया, वह शाही फरमान दूत ने गोरा तक पहुंचाया। गोरा झूम उठे उस क्षण, बादल को पास बुलाया, बोले बेटा वक्त आ गया अब कट मरने का, बोले बेटा वक्त आ गया अब कट मरने का। मातृभूमि मेवाड़ धरा का दूध सफल करने का। यह लोहार पद्मिनी भेष में बंदी गृह जाएगा, यह लोहार पद्मिनी भेष में बंदी गृह जाएगा। केवल 10 डोलियां लिए गोरा पीछे धाएगा। यह बंधन काटेगा हम राणा को मुक्त करेंगे, यह बंधन काटेगा हम राणा को मुक्त करेंगे। घुड़सवार कुछ उधर आड़ में ही तैयार रहेंगे, जैसे ही राणा आए वो सब आंधी बन जाए। तैयारियां देखिए, रणकौशल देखिए। जैसे ही राणा आए वो सब आंधी बन जाएं और उन्हें चित्तौड़ दुर्ग पर वो सकुशल पहुंचाएं। अगर भेद खुल जाए वीर तो पल की देर न करना, अगर भेद खुल जाए वीर तो पल की देर न करना। और शाही सेना आ पहुंचे तो बढ़कर के रण करना। राणा जाए जिधर शत्रु को उधर न बढ़ने देना, राणा जाए जिधर शत्रु को उधर न बढ़ने देना। और एक यवन को भी उस पथ पांव न धरने देना। मेरे लाल लाडले बादल आह न जाने पाए। अपने भतीजे बादल से गोरा कह रहा है, मेरे लाल लाडले बादल आन न जाने पाए। तिल तिल कट मरना मेवाड़ी मान न जाने पाए, तिल तिल कट मरना मेवाड़ी मान न जाने पाए। ऐसा ही होगा काका, राजपूती अमर रहेगी। बादल कहता है अपने काका से, ऐसा ही होगा काका, राजपूती अमर रहेगी। बादल की मिट्टी में भी गौरव की गंध रहेगी। तो फिर आ बेटा बादल, सीने से तुझे लगा लूं। गोरा अपने भतीजे बादल से कह रहा है, तो फिर आ बेटा बादल, सीने से तुझे लगा लूं। हो ना सके शायद अब मिलन, अंतिम लाड़ लड़ा लूं। यह कह बाहों में भरकर बादल को गले लगाया, यह कह बाहों में भरकर बादल को गले लगाया। धरती कांप गई, अंबर का अंतस मन भर आया। सावधान कह पुनः पथ पर बढ़े गोरा सेनानी। पोंछ लिया झट से मुड़कर बूढ़ी आंखों का पानी,
पोंछ लिया झट से मुड़कर बूढ़ी आंखों का पानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कहानी। गोरा की चातुरी चली राणा के बंधन काटे। गोरा की रणनीति सफल हो गई। गोरा की चातुरी चली राणा के बंधन काटे, छांट बांट कर शाही पहरेदारों के सर काटे। लिपट गए गोरा से राणा गलती पर पछताए, सेनापति की नमक हलाली देख नयन भराए। राजा रत्न सिंह भी गोरा की नमक हलाली देख करके रो पड़े, पसीज गए, बोले गलती हो गई हमसे। उन्होंने क्षमा याचना की। तो लिपट गए गोरा से राणा गलती पर पछताए, सेनापति की नमक हलाली देख नयन भराए। पर खिलजी का सेनापति पहले से ही शंकित था। पर खिलजी का सेनापति पहले से ही शंकित था। वह मेवाड़ी चट्टानी वीरों से आतंकित था। जब उसने समझ लिया पद्मिनी नहीं आई है, जब उसने लिया समझ पद्मिनी नहीं आई है, मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई है। पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा। पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा। निकल पड़ा टिड्डी दल रण का, बजने लगा नगाड़ा। दृष्टि फिरी गोरा की मानी राणा को समझाया। दृष्टि फिरी गोरा की मानी राणा को समझाया। रण मत वाले को रोका, जबरन चित्तौड़ पठाया। राणा चले तभी शाही सेना लहरा कर आई। राणा चले तभी शाही सेना लहरा कर आई। खिलजी की लाखों नंगी तलवारें पड़ी दिखाई। खिलजी ललकारा दुश्मन को भाग न जाने देना। खिलजी ललकारा दुश्मन को भाग न जाने देना। रत्न सिंह का शीश काटकर ही वीरो दम लेना। टूट पड़ो मेवाड़ी शेरों, टूट पड़ो मेवाड़ी शेरों, बादल सिंह ललकारा। हर हर महादेव का गर्जा, नभ भेदी जयकारा। निकल डोलियों से मेवाड़ी बिजली लगी चमकने। निकल डोलियों से मेवाड़ी बिजली लगी चमकने। काली का खप्पर भरने, तलवारें लगी खटकने। राणा के पथ पर शाही सेनापति तनिक बढ़ा था, पर उस पर तो गोरा हिमगिरी सा अड़ा खड़ा था। कहा जफर एक कदम भी आगे बढ़ न सकोगे, यदि आदेश न माना तो कुत्ते की मौत मरोगे। कहा जफर एक कदम भी आगे बढ़ न सकोगे, यदि आदेश न माना तो कुत्ते की मौत मरोगे। रत्न सिंह को दूर, रत्न सिंह तो दूर, न उनकी छाया तुम्हें मिलेगी। दिल्ली की भीषण सेना की होली अभी जलेगी। यह कह के महाकाल बन गोरा रण में हुंकारा। लगा काटने शीश बही समर में रक्त की धारा। खिलजी की असंख्य सेना, खिलजी की असंख्य सेना से गोरा घिरे हुए थे, लेकिन मानो वे रण में मृत्युंजय बने हुए थे। पुण्य प्रकाशित होता जैसे अगणित पापों से, फूल खिला रहता असंख्य कांटों के संतापों से। वो मेवाड़ी शेर अकेला लाखों से लड़ता था। वो मेवाड़ी शेर अकेला लाखों से लड़ता था। बढ़ा जिस तरफ वीर उधर ही विजय मंत्र पड़ता था। इस भीषण रण से दहली थी दिल्ली की दीवारें। इस भीषण रण से दहली थी दिल्ली की दीवारें। गोरा से टकराकर टूटी खिलजी की तलवारें। गोरा से टकराकर टूटी खिलजी की तलवारें। मगर कयामत देख अंत में छल से काम लिया था। खिलजी ने देखा कि तो भारी पड़ रहे हैं, तो उन्होंने छल से काम लिया। मगर कयामत देख अंत में छल से काम लिया था। गोरा की जंघा पर अरि ने छिपकर वार किया था। वहीं गिरे वीरवर गोरा, जफर सामने आया। वहीं गिरे वीरवर गोरा, जफर सामने आया। शीश उतार दिया धोखा देकर, मन में हर्ष आया। मगर वाहरे मेवाड़ी गोरा का धड़ भी दौड़ा। मगर वाहरे मेवाड़ी गोरा का धड़ भी दौड़ा। किया जफर पर वार की जैसे सर पर गिरा हथौड़ा। एक वार में ही शाही सेनापति चीर दिया था। जफर मोहम्मद को केवल धड़ ने ही निर्जीव किया था। ज्यों ही जफर कटा शाही सेना का साहस लर्जा। ज्यों ही जफर कटा शाही सेना का साहस लर्जा। काका का धड़ देख बादल सी महारुद्र सा गरजा। अरे कायरो नीच बांगड़ो छल से रण करते हो। अरे कायरो नीच बांगड़ो छल से रण करते हो। किस बूते पर जवान मर्द बनने का दम भरते हो। यह कहकर बादल उस क्षण बिजली बन करके टूटा था। मानो धरती पर अंबर से अग्निशिरा छूटा था। ज्वालामुखी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी।
ज्वालामुखी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदियां दोहराएंगी बादल की रणरंग कहानी। अरिका भाला लगा पेट में आते निकल पड़ी, अरिका भाला लगा पेट में आते निकल पड़ी थी। जख्मी बादल पर लाखों तलवारें खिंची खड़ी थी, कसकर बांध लिया आंतों को केसरिया पगड़ी से। रंचक डिगा न वह प्रलयंकर सम्मुख मृत्यु खड़ी से। अब बादल तूफान बन गया शक्ति बनी फौलादी, मानो खप्पर लेकर रण में लड़ती हो आजादी। उधर वीरवर गोरा का धड़ अरिदल काट रहा था, और इधर बादल लाशों से भूतल पाट रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जमकर लड़ी लड़ाई, उस दिन समर भूमि में लाखों बादल पड़े दिखाई। मगर हुआ परिणाम वही कि जो होना था, उनको तो कण कण अरियों के शोणित से धोना था। मेवाड़ी सीमा में राणा शकुशल पहुंच गए थे, गोरा बादल तिल तिल कर रण में खेत रहे थे। एक एक कर मिटे सभी मेवाड़ी वीर सिपाही, रत्न सिंह पर लेकिन रंचक आंच न आने पाई। गोरा बादल के शव पर भारत माता रोई थी, गोरा बादल के शव पर भारत माता रोई थी, गोरा बादल के शव पर भारत माता रोई थी। उसने अपनी दो प्यारी ज्वलंत मणियां खोई थी। धन्य धरा मेवाड़ धन्य गोरा बादल बलिदानी, जिनके बल से रहा पद्मिनी का सतित्व अभिमानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कहानी। ऐसे महावीर, ऐसे बलशाली, ऐसे रणवीर, ऐसे शूरवीर गोरा और बादल की एक कहानी थी, कविता। साथियों, इसी कविता के साथ मैं कुंज किशोर विरुरकर अब आपसे लेता हूं विदा, और उम्मीद करता हूं ये रचना आपको पसंद आएगी ही, और मैं ये भी अपेक्षा करता हूं कि आप इसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब भी जरूर करेंगे। धन्यवाद।